तो दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे इस ब्रांड न्यू वीडियो में। तो कैसे हैं आप लोग। अभी मैं जा रहा हूँ बोकारो क्योंकि मेरे लैपटॉप के SSD में कुछ प्रॉब्लम आ गया है और एक ड्राइविंग लाइसेंस भी रिसीव करना है। तो अभी बोकारो स्टील जा रहा हूँ सेक्टर 4। तो चलिए यहीं से खरीदा था, कुछ प्रॉब्लम आ गया है, कंपनी भेजाना पड़ेगा। तो अभी डिलीवरी चार्ज 100 रुपये देना पड़ा। और चलिए चलते हैं, अभी देखते हैं कहीं। वैसे ड्राइविंग लाइसेंस रिसीव कर चुके हैं, वो सब शूट नहीं कर पाए क्योंकि अकेले थे। तो दोस्तों अभी पिज़्ज़ा हट आया हूँ पिज़्ज़ा खाने के लिए यहाँ बोकारो मॉल में।